A very good evening to everyone who are here, present here for this interactive session with Dr. Praveen Bhatia. And I really welcome to a man of lots of excitement, he faces lots of challenges. And then he's a very big surgeon in Bhatia Global Hospital as well as Sir Gangaram Hospital. And I know him from last 3 years. And these last three years, I am sure I have not a single day that I can say that I was not able to be motivated. So in this COVID era, when we were finding such a huge issue regarding the stress and the coming future, how to cope with this stress, I asked Dr. Praveen sir to kindly guide us with this, how the students of R will be feeling motivated towards such situation and how can they have that kind of leadership in coming future. Sir, I welcome you and I welcome everybody who is joining us there, all the dignitaries. Sir, I'm handing over you the mic and the camera. Please continue. Thank you very much, Mani Manjari, and all the members who have joined today. And I know, and Mrs. Mani, Dr. Mani Manjari has also told me that there are MBA students as well as BTech students, as well as teachers and principal. So what I am going to do is that I will be spending approximately 40 minutes on this topic. And the topic is staying positive in this COVID era. And I bring greetings from Sir Gangaram Hospital, Institute of Minimal Access, Bariatric and Metabolic Surgery, plus Bhatia Global Hospital and Endosurgery Institute. But believe me, in the next 40 minutes, I am not going to speak about laparoscopic surgery, not going to speak about bariatric surgery, not speaking much about the corona and COVID, which all of us have been seeing in the news channels also day in and day out. But definitely I would love to touch on the topic of staying positive. And in this, what I have thought is that I will be presenting few slides and will be telling these stories so that these stories stay and give you a message that how to remain calm in the chaos. I think the most important lesson which all of us have learned, whether we are parents, whether we are students, that it is all about finding the calm in the chaos. And I would give you a small story that Thomas Alva Edison, all of us know that when he invented the bulb, he one day in December 1914, his factory got fire. And can you imagine, Charles, his son, was standing outside the factory and he was waiting for his father, Thomas Alva Edison. Where is he? Because the building was on fire. And when he came out, he asked Charles, his son, that please call mom also, because he was surprised that why are you remembering mom at this stage when all of our 8 buildings are on fire in the New York. And then he said that she will never be able to see this kind of fire in her own life. So call her so that she can see that. This is called as stoicism. Stoicism would mean that calmness, stone-like calmness. And in this, when whole of the buildings were on fire, in the morning, he called the people and he asked them that today we are going to restart our factory. And please tell us the ways. Mani, please tell us the ways. Yes, should we continue in English or you want that Hindi and English mix? Sir, you can mix both the languages. All right, right, sir. So basically, he said in as many words, that there is value in disaster. All our mistakes are burnt up. Thank God we can start new. So our thing, hamari soch mein ye hai ki this ye period bhi chala jayega.
कहने का मतलब है कि 1914 से 1918 या आप सब देख सकते हैं इस स्लाइड के अंदर कि कितनी बार वर्ल्ड के अंदर प्रॉब्लम्स आई, चाहे वो स्पेनिश फ्लू था, चाहे वो ग्रेट डिप्रेशन था, या वर्ल्ड वॉर टू थी, या इंडो पार्टीशन थी, कई सारी डेथ्स हुई, कई सारे लोग माइग्रेट करे, मगर वो धीरे धीरे करके ये सारी प्रॉब्लम्स भी चली गई। तो मैं अपने यंग कोलीग्स को ये डेफिनेटली मैसेज देना चाहूंगा, दिस टू शैल पास, नेवर एवर स्टे विद नेगेटिविटी, बिकम पॉजिटिव। अब एक ये माइकल जॉर्डन, मेरे यंग बच्चे सब जानते होंगे कि माइकल जॉर्डन बास्केटबॉल प्लेयर, वो इतना अच्छा खेले और इतना अच्छा खेलते रहे कि वर्ल्ड के अंदर बेस्ट बास्केटबॉल प्लेयर माने गए, और उनका ये थॉट था चेंज द वे द गेम इज प्लेड। एंड इसमें जो मैं स्ट्रेस करूंगा कि कैन यू इमेजिन 1963 में जब माइकल जॉर्डन पैदा हुए न्यूयॉर्क ब्रुकलिन में, तो जब वो 13 साल के थे तो उनके फादर ने एक दिन कहा कि आप ऐसा करो, ये पुरानी शर्ट है, ये आप बेच के आओ। तो माइकल जॉर्डन हैरान हो गया कि ये शर्ट मैं बेच कैसे सकता हूँ, ये तो पुरानी शर्ट है, कितने की होगी ये शर्ट? तो उसने बोला, उनके फादर ने बोला $1 की, तो तुम इसको ट्राई करो $2 में बेच के आओ। और वो जब बेचने के लिए मार्केट में गए, किसी माइकल जॉर्डन नहीं सुना रहा है, हेलो हेलो, तो उसमें माइकल जॉर्डन ने $2 में शर्ट बेच डाली। और उसके बाद जब $2 की शर्ट बिक गई तो फिर फादर के पास आया और फादर से ये दोबारा कहा उन्होंने कि ये लो एक और शर्ट और अब आप इसको $20 में बेच के आओ। तो माइकल जॉर्डन को समझ नहीं आई कि पहले तो मैंने शर्ट को धोया और उसको प्रेस करके बेच आया $2 में, मगर अब मैं इसको $20 में $1 की शर्ट को कैसे बेचूं? तो उसने अपने ब्रदर को कहा कि इसके ऊपर मिकी माउस बना दो, और उसने मिकी माउस बनाया शर्ट को धो के प्रेस करके, और वो एक स्कूल के सामने जाके खड़ा हो गया और शर्ट बेचना शुरू किया, और उसने जोर जोर से बोलना शुरू किया $20 $20। और आप इमेजिन करो, एक मदर अपने बच्चे को लेने के लिए आई हुई थी स्कूल से, और उस उन्होंने वो शर्ट देखी, उनको पसंद आई, पूछा कितने की है, तो उन्होंने बोला $20 की। और उसके बाद उसके जो बच्चा बेटा बाहर आया उसने भी $5 माइकल जॉर्डन को एक्स्ट्रा दिए और $20 मदर ने दिए, और वो $25 में वो शर्ट बिकी। जब $25 मिले तो $25 माइकल जॉर्डन के फादर की सैलरी होती थी, तो वो भागा जब घर पहुंचा तो उन्होंने जाके कहा कि ये शर्ट $25 में बिक गई। तो जो माइकल जॉर्डन के फादर थे बहुत खुश हुए, उन्होंने एक शर्ट और दे दी कि चलो अब आपने एक शर्ट $1 की दो में बेची, $2 की 20 में बेची, 25 में बेची, अब इसको $200 में बेच दिया। और कैन यू इमेजिन कि उसने जाके एक फिल्म थी चार्ली एंजल्स, ब्रॉडवे न्यूयॉर्क में हुई थी रिलीज, तो उसमें फराह करके एक्ट्रेस थी और वो उसने आना था प्रीमियर करने के लिए। तो उसने जब आई तो उसने उसके ऊपर पूछा कि क्या मैं इसके ऊपर आपका ऑटोग्राफ ले सकता हूं? तो जब उन्होंने ऑटोग्राफ कर दिया फराह ने, और वो उसी शर्ट को बाहर उसी हॉल के ब्रॉडवे हॉल के बाहर ले गए और बाहर जाके और उन्होंने वो शर्ट को ऑक्शन करना शुरू किया। पर आप इमेजिन करो कि वो शर्ट जो है $1 से $25 और $25 से $1200 की बिकी। तो जब वो $1200 की बिकी तो वो अपने फादर के पास गया और फादर ने पूछा बेटा क्या सीखा इसमें, 13 साल का बच्चा था, क्या सीखा इसमें? तो माइकल जॉर्डन ने कहा वेयर देयर इज अ विल देयर इज अ वे। तो माइकल जॉर्डन ने कहा यस इट इज अ गुड लेसन, मगर मोर इंपॉर्टेंट इज आपने इस शर्ट में जो कि एक नॉन लिविंग चीज है उसमें इतनी सारी वैल्यू डाल दी है, उसकी वजह से ही तो ये $1200 में बिकी। तो हम अपनी लाइफ में क्यों नहीं वैल्यू डाल सकते? तो ये जो बात कही फादर ने कि आप अपने आप में एक वैल्यू एडिशन करो जिसकी वजह से आपकी लाइफ को ज्यादा रिवार्ड्स मिले, और ये माइकल जॉर्डन ने
हमेशा के लिए ये गांठ बांध ली, और हमेशा वो कहा करते थे कि I have missed more than 9,000 shots in my career. I have lost 300 games. 26 times I have been trusted to take the game winning shot and missed it. But I have failed over and over. And that is the reason of my success. So मेरा मैसेज हमारे बच्चों के लिए सिर्फ यही है कि जिंदगी में आगे चलते जाना है. Life isn't about finding yourself, it is about creating yourself. अब एक और जो स्पेशली मैं MBA स्टूडेंट्स के लिए कहना चाहूंगा कि I can sleep when the wind blows. आप इमेजिन करिए इस स्टोरी में क्या था, एक समुद्र के था, अंटार्कटिका समुद्र, और उसमें बहुत बार तूफान आते थे. तो जो उन एक ऐसा मालिक था तो उसने कई बार एडवर्टाइजमेंट दी कि मुझे लड़के चाहिए जो मेरे सामान का ध्यान रख सकें जब स्टॉर्म आता है. तो और ज्यादातर लोग आते थे और चले जाते थे, उनके साथ कोई ज्वाइन नहीं कर पाता था. क्यों? क्योंकि उसकी समुद्र की जो वेव्स थी बहुत ज्यादा तेज होती थी. तो एक इंसान आए छोटे और उन्होंने कहा कि हाँ मैं आपके साथ काम करना शुरू कर सकता हूँ. तो उसने कहा कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या है. उन्होंने कहा मेरी क्वालिफिकेशन है आई कैन स्लीप व्हेन द विंड ब्लोस. तो जो मालिक थे उनको समझ नहीं आई इस बात की. उन्होंने कहा ठीक है, जब मैं इतनी देर से ट्राई कर रहा हूं और मुझे नहीं मालिक मिल रहे तो क्यों ना मैं इसी को रख लूं. और इन्हीं को रख लिया. और एक दिन सच में बहुत जबरदस्त तूफान आया अंटार्कटिका में, और ये जो मालिक था वो उठा भागा भागा इनके कमरे में गया और जाके इनको उठाया कि उठो उठो जल्दी करो तूफान आ रहा है बाहर. तो उसने बोला कि सर मैंने आपको पहले ही बोला था आई कैन स्लीप व्हेन द विंड ब्लोस, तो आज मुझे सोने दो. और वो हैरान हो गया मालिक, और वो बाहर जाके उसने देखा कि इतनी तेज स्टॉर्म आ रहा है. मगर जब उसने बाहर संभालने की कोशिश की तो मालूम पड़ा सभी चीजें, जो कैटल थे वो भी बिल्कुल ठीक जगह पे बंधे हुए, जो सामान उड़ सकता था उसके ऊपर तिरपाल बिछी हुई और बंधी हुई थी, जो बाकी फर्नीचर था वो भी ऐसे समेटे हुए थे क्यों और उनको बांधा हुआ था कि अगर तूफान आ भी जाए तो भी कुछ नहीं चेंज होने वाला है. इसका क्या मतलब, क्या इसका क्या अर्थ क्या हुआ कि he was so prepared even before the storm. तो मैं ये दोबारा से स्पेशली आप लोगों के लिए जो एग्जाम गोइंग भी हैं और लाइफ में आप काफी सारे एग्जाम आने वाले हैं उनके लिए कहूंगा कि इतनी प्रिपेयर्डनेस होनी चाहिए कि जब जिस समय क्राइसिस आए तो उस समय आप सो सके. आई कैन स्लीप व्हेन द माइंड व्हेन द विंड ब्लोस. एक छोटी स्टोरी और इसमें क्या है कि एक टीचर किसी शादी में एक इंसान से मिले. तो जो यंग लड़का था उसने कहा कि सर आपने मुझे पहचान लिया होगा. तो टीचर जो थे वो मणिमंत्री जैसे टीचर थे, तो उन्होंने कहा कि नहीं मैंने पहचाना नहीं आपको, क्या आप कैसे. कहते हैं कि सर मेरे को आपने थर्ड क्लास में पढ़ाया हुआ है. तो उसने कहा कि अब क्या कर रहे हो. कहते हैं कि सर आपसे इंस्पायर होके मैं भी टीचर बन गया हूं. उसने कहा आपसे इंस्पायर होके कैसे. कहते हैं सर आपको याद होगा जब मैं थर्ड क्लास में था तो एक अमीर बच्चे ने घड़ी लेकर आए थे और मैंने वो घड़ी चोरी कर ली थी. तो उसने कहा फिर. तो उसने कहा कि जब आप क्लास में आए तो जो अमीर बच्चे की जिसकी घड़ी गुमी थी उसने कंप्लेंट करी कि सर मेरी घड़ी गुम गई है. तो आपने क्लास में पूछा कि जिसने बच्चे ने इसकी घड़ी ली है उसको वापस कर दो. पर मेरे मन में जोर था मैंने घड़ी वापस नहीं की. आपने क्लास का दरवाजा बंद किया और हम सब बच्चों को कहा कि अब ऐसा करो सभी एक एक लाइन में दीवार की तरफ मुंह करके खड़े हो जाओ और मैं सबकी तलाशी लूंगा. इस पे मुझे बहुत ज्यादा डर लग रहा था कि अब मेरी बारी आ जाएगी और सारी क्लास के सामने मेरी बेइज्जती होगी. मगर जब आपने तलाशी लेनी शुरू करी तो आपने हम सबको इंस्ट्रक्शन दी कि अब आप आंखें बंद कर लो. और आपने एक दो तीन सबकी तलाशी लेनी शुरू करी. जब मेरी जेब में से घड़ी निकल आई तो भी आप रुके नहीं,
और आप आगे चलते ही रहे। जब सारी क्लास पूरी छान ली आपने, सबकी जेबें देख ली, तब आपने कहा कि अब आंखें खोलो और आप अपनी अपनी सीट पे बैठो। और उसके उस समय आपने घड़ी निकाल के उस अमीर बच्चे को दी कि ये है आपकी घड़ी। और उस समय भी मेरे मन में डर आया कि अब आप सारी क्लास को बताओगे कि ये लड़का है जिसने चोरी की थी, मगर आपने उस समय कुछ नहीं बताया। आपको याद नहीं आ रहा सर? ये तो स्टोरी बहुत ज्यादा फेमस भी हुई थी और मुझे हमेशा डर लगता था, मगर तीसरी क्लास से बारहवीं क्लास तक स्कूल में रह के भी कभी भी आपने मुझे ये नहीं सिखाया या कहा कि चोरी नहीं करनी चाहिए, क्यों घड़ी चोरी की थी, या किसी और टीचर ने भी मुझे नहीं बताया कि ये चोरी करने वाला लड़का है, किसी ने मेरी तरफ फिंगर पॉइंट नहीं की। आपको याद नहीं आ रहा? तो टीचर ने बोला कि मुझे कैसे याद आएगा, क्योंकि जिस समय मैंने सब बच्चों को लाइन में लगा के चेकिंग करी थी, उस समय मेरी भी आंखें बंद थी, और क्योंकि मेरी भी आंखें बंद थी इसलिए मुझे नहीं मालूम कि किसने चोरी की थी। इसीलिए और बेटा जो छोटा लड़का था उसने कहा कि सर इसी वजह से मैं आज टीचर बना हूं। तो मुझे ये लगता है कि जिंदगी में यह बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली हम यंग जनरेशन के लिए, MBAs के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, कि अपनी वैल्यूज को मेंटेन रखें। और इस फोटोग्राफ में मनी आप देख पा रही हैं क्या ये फोटोग्राफ? हाँ जी, हाँ जी मैं देख। क्या लगता है आपको क्या है ये? एक वॉटरफॉल है जिसमें एक लेडी बनी हुई है। वेरी गुड, वेरी गुड। कुछ लोगों से जब मैं पूछता हूँ तो लोग कहते हैं कि लेडी है, और कुछ लोग कहते हैं कि ये वॉटरफॉल है। बिल्कुल ठीक है ये कि ये ब्राइडल वॉटरफॉल है इन पीरू। तो इसके लिए मैं हमेशा ये कहता हूँ कि इट्स नॉट व्हाट यू सी, इट इज हाउ यू सी। आई थिंक दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। लाइफ में किस तरीके से किस चीज को देखना है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हम सभी पूरी कोशिश करते हैं सक्सेसफुल होने के लिए, मगर कई बार हम अपनी वैल्यूज को भूल जाते हैं। तो इसके लिए मैं एक और स्टोरी एड ऑन करता हूँ, इसको मैं फ्रॉग स्टोरी कहता हूँ। कि एक बार सारे मेंढक सबने एक दिन सोचा कि हम इस टॉप ऑफ द माउंटेन पे पहुंचे। टॉप ऑफ द माउंटेन पे पहुंचने के लिए हम एक रेस लगाएंगे 15 अगस्त को सुबह 7 बजे। और जब टॉप ऑफ द माउंटेन पे 15 अगस्त को 7 बजे जब अनाउंसमेंट हुई, और तो सभी मेंढक ने भागना शुरू किया। जब वो भाग ही रहे थे तो कुछ बहुत सारे चारों तरफ ऑनलुकर्स इकट्ठे हो गए और क्रिटिसाइजर्स इकट्ठे हो गए। तो उन क्रिटिसाइजर्स या ऑनलुकर्स ने बहुत ज्यादा शोर मचाना किया, यस यस गो अहेड, और कुछ क्रिटिसाइज। और पर उनका जो मेन इंटरेस्ट था वो ये था कि देखूं कि कौन से फ्रॉग्स ऊपर पहुंचते हैं और कौन से नहीं पहुंचते हैं। इन्होंने अनाउंसमेंट तो कर दिया कि हमें टॉप ऑफ द माउंटेन पे पहुंचना है, तो लेट अस सी हु रीचेस द टॉप। और जब रेस चल रही थी बहुत मजा आया ऑनलुकर्स को, या मैं उनको प्रिसाइसली कहता हूँ क्रिटिसाइजर्स को, बहुत मजा आया कि एक मेंढक गिरा, दूसरा गिरा, तीसरा गिरा, गिरते चले गए। अल्टीमेटली सिर्फ एक मेंढक टॉप पे पहुंच गया। जब वो एक मेंढक बिल्कुल टॉप पे पहुंच गया तो जो ऑनलुकर्स थे जो बाहर खड़े होकर आवाजें दे रहे थे उनसे रहा नहीं गया, तो उन्होंने पूछा कि ये कैसे हो गया कि आप सारे लाइन में थे, आप सब रेस कर रहे थे तो गिरते चले गए, क्या कारण था कि आप गिर गए? तो हर एक ने अपने मेंढक ने अपने अपने आंसर दिए कि सर मैं तो बहुत खुश था, मुझे ऊपर जाने की जरूरत ही नहीं थी, मैंने तो सोचा ये भी पार्टिसिपेट कर रहा है तो मैंने भी कर लिया। तो गिरे क्यों? कहते हैं दूसरे ने अड़ंगी दे दी थी, तीसरे ने कुछ और बहाना मारा। तो उनको मजा नहीं आया ऑनलुकर्स को। तो ऑनलुकर्स ने कहा कि चलो ठीक है तुम लोगों ने गिरे तुम लोगों, बट ये मेंढक क्यों ऊपर पहुंच गया इसके बारे में पता करो। तो जब इसके बारे में पता करना शुरू किया तो मालूम पड़ा, उससे सभी मेंढकों ने पूछा कि तुम कैसे ऊपर पहुंच गए, और वो स्माइल करता रहा। और जब स्माइल करता रहा तो ऑनलुकर्स और ज्यादा परेशान हुए कि स्माइल क्यों करते जा रहे हैं, और उन्होंने सीधा उस मेंढक से पूछा कि आप कैसे ऊपर पहुंच गए और बाकी सारे तो रस्ते में गिरते चले गए। तो फिर भी स्माइल करते रहे, क्यों? क्योंकि वो डेफ थे।
कहने का सिर्फ मतलब है कि जब आप क्रिटिसिज्म से ऊपर उठ जाओगे, दुनिया क्या कहेगी, कैसे कहेंगे, अगर इस चीज से ऊपर उठ जाओगे, अपने आप को पूरी तरीके से फोकस करके आगे चलते चले जाओगे, तो डेफिनेटली यू विल रीच ऑन द टॉप ऑफ द माउंटेन। तो इसके लिए मैं हमेशा ये कहता हूं कि व्हाट्स डन इज डन, व्हाट्स गॉन इज गॉन, वन ऑफ लाइफ्स लेसन इज ऑलवेज कैरी ऑन मूविंग। इसके लिए हरकत में बरकत है कि हमेशा आगे चलते रहो, क्रिटिसाइजर से और बाकी सब लोगों से कुछ भी सुनने की जरूरत नहीं है। सिमिलरली एक छोटी स्टोरी ये है कि एक पॉन्टियक कार किसी ने खरीदी और वो क्या करती थी कि इसने कंप्लेंट करी कि सर मैंने जब ये कार खरीदी थी तो मैं जब भी हम डिनर के लिए जाते हैं और डिसाइड करते हैं कि आज वनीला आइसक्रीम खानी है तो वनीला आइसक्रीम जब खरीदने जाता हूं तो कार स्टार्ट नहीं होती और बाकी कोई भी स्ट्रॉबेरी या चॉकलेट या अमेरिकन संडी खरीदने जाता हूं तो वो स्टार्ट हो जाती है। तो जो जीएम थे, जो पॉन्टियक कार के जनरल मोटर्स के जीएम थे, उन्होंने कहा ये कंप्लेंट तो बड़ी बेकार सी लगती है कि क्या ऐसे कैसे हो सकता है कि वनीला आइसक्रीम की वजह से कार एलर्जिक हो जाए कि वो स्टार्ट ना हो और बाकी सारी आइसक्रीम लेने के लिए कार स्टार्ट हो जाए। तो उन्होंने अपने इंजीनियर को भेजा। जब इंजीनियर ने कहा कि सर मैं आपके साथ गाड़ी को अच्छी तरह से सर्विस करूंगा, नई गाड़ी है, पर मुझे अल्टीमेटली उन्होंने जब सर्विस वगैरह कर ली, उन्होंने कहा कि इसमें तो कोई फॉल्ट नहीं है, ये तो स्टार्ट भी ठीक हो रही है, सब कुछ ठीक है। तो जीएम जो थे, जो टॉप ऑफ द इंस्टीट्यूशन सीईओ थे, उन्होंने कहा नहीं, इसमें अगर किसी ने कंप्लेंट करी है तो इसको हमें पूरी तवज्जो देनी चाहिए, वी शुड गो इन टू द डिटेल्स ऑफ इट। और अल्टीमेटली उसने कहा कि इंजीनियर को कि जब ये डिनर पे के बाद जब ये आइसक्रीम लेने के लिए जाएंगे तो अगर वनीला आइसक्रीम लेने के लिए जाते हैं तो आप देखो कि गाड़ी वापस स्टार्ट होती है या नहीं, स्ट्रॉबेरी लेने जाएंगे तो पता लगे ये स्टार्ट होती है नहीं होती, और इस तरीके से आप इसको चार्ट आउट करो। और उन्होंने किया तो अल्टीमेटली बात सच निकली कि जब वनीला लेके गाड़ी से बाहर आए तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी, स्ट्रॉबेरी ली अगले दिन, उससे अगले दिन चॉकलेट ली या व्हाट्सएवर ली तो स्टार्ट हो रही थी। तब जो सीईओ थे, मैं इसलिए आपको ये स्पेशली बच्चों को ये कहानी सुनाना चाहता हूं कि जो सीनियर लोग हैं, जो प्रिंसिपल हैं, जो टीचर्स हैं, उनकी सुनना बहुत जरूरी है क्योंकि उसमें एक्सपीरियंस है। तो उन्होंने अपने एक्सपीरियंस से ये कहा कि आप ऐसा करो, इनकी जो कार्बोरेटर है उसके अंदर एक पाइप होती है, उसमें एयरलॉक हो रहा होगा और आप उसकी एयरलॉक को पाइप को चेंज करो, गाड़ी ठीक हो जाएगी। तो उन्होंने, इंजीनियर ने कार्बोरेटर की जो पाइप थी उसमें से एयरलॉक हटाया और वो ठीक हो गई। तो इंजीनियर ने कहा कि ये आपको कैसे पता चल गया, क्योंकि हम तो बार बार कार को सर्विस कर रहे थे, नहीं मालूम पड़ा। उसने कहा कि शायद तुमने नोट नहीं किया, डिटेल में गए नहीं, कि जिस समय वनीला आइसक्रीम लेने जाते थे आप ओवर द काउंटर आइसक्रीम मिलती थी तो आपको समय बहुत कम लगता था, अगर आप बाकी सारी आइसक्रीम लेते थे तो आपको टाइम ज्यादा लगता था, इसकी वजह से वो एयरलॉक ठंडा हो जाता था, इसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट हो जाती थी, क्योंकि काउंटर पे जब आइसक्रीम पड़ी थी तो वो इमीडिएटली मिल जाती थी, इसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं होती थी। कहने का सिर्फ मतलब यह है, हमेशा याद रखना कि डिटेल में जाना जरूरी है। गॉड लाइज इन डिटेल्स, डेविल ऑल्सो लाइज इन डिटेल्स। अगर हम तरक्की करना चाहते हैं, अगर हम कुछ पॉजिटिव रहना चाहते हैं लाइफ में, तो ये इंपॉर्टेंट है कि हर चीज की डिटेल में जाएं, तभी हम डिफरेंस क्रिएट कर सकते हैं। बट अगेन, मैं आप सबको, अपने बच्चों को, अपने टीचर्स को भी, सबको कहूंगा, नेवर एवर गिव अप, बिकॉज यू कैन सी कि इसमें फ्रॉग जो है स्टार्क के मुंह में है, पर लास्ट मूवमेंट तक उसने गिव अप नहीं किया और वो उनकी गर्दन को दबाने के लिए पूरी तरह से उतारू है कि किसी तरीके से स्टार्क मर जाए और मैं जो है बाहर खेलने लग जाऊं। तो नेवर एवर गिव अप इन लाइफ। द सीक्रेट टू सक्सेस इज टू स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच एंड कैरी ऑन स्क्रैचिंग। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि हमेशा कोशिश यही करनी चाहिए कि मेहनत करते चले जाएं। एक छोटी स्टोरी है कि मैं स्पेशली बच्चों के लिए ये कहना चाहूंगा कि
कोई भी चीज ये इम्पोर्टेंट है कि अपने टीचर्स को भी, अपने स्टूडेंट्स को भी, सभी को ट्रस्ट क्रिएट करना जरूरी है। इसमें एक ये चार्ल्स ब्लॉन्डन, ये नाइग्रा फॉल्स पे आप देख सकते हैं कि एक साइड से दूसरी साइड पे टाइट रोप वॉक करके जा रहे थे, और इन्होंने अपने बच्चे को अपने शोल्डर पे बिठाया हुआ है और लकड़ी के साथ बैलेंस करके ये दूसरी साइड पे पहुंच रहे थे। तो जो इस साइड पे खड़े थे लोग, वो हैरान हो गए कि ऐसा कैसा हो गया कि एक आदमी ने अपने बच्चे को अपने शोल्डर पे बिठाया हुआ है और बैलेंस करता हुआ नाइग्रा फॉल्स के ऊपर से ये इधर आ रहे हैं। पर जब ये पहुंचे तो बहुत लोगों ने तालियां मारी, लोगों ने सेल्फी खींची इनके साथ और इनसे कहा कि कमाल कर दिया आपने, तो दुनिया को दिखा दिया कि एक साइड से और दूसरे माउंटेन से दूसरे आ चुके हैं और टाइट रोप के ऊपर चलकर और अपने बच्चे को उठा के, तो आप तो कमाल कर सकते हैं, आप तो बहुत बड़े आदमी। तो ये जो चार्ल्स था, उन्होंने उनसे पूछा कि आपको मुझ पे ट्रस्ट है? तो सभी लोगों ने कहा यस, ट्रस्ट नहीं होता, अब तो आप पे 100% ट्रस्ट है। उसने कहा कि क्या आपको लगता है कि मैं इसी रस्सी से वापस जा सकता हूं, इसी रस्सी से इस साइड माउंटेन से दूसरी साइड पे और जिसके नीचे नाइग्रा फॉल्स चल रही है? उन्होंने कहा यस, हमें पूरी वी कैन बेट ओवर इट, आप बिल्कुल वापस जा सकते हैं, इसमें हमें कोई शक नहीं। उसने कहा कि क्या ऐसा हो सकता कि मैं तुम्हारे बच्चे को अपने शोल्डर पर बिठा लूं और वापस चल पड़ूं? और सभी जितने भी लोग थे सबने सोचना शुरू किया कि हम अपने बच्चे को इनको दे सकते हैं या नहीं दे सकते। तो व्हाट आई मीन टू से, इस पूरी स्टोरी में मैं ये आपको बताना चाहता हूं कि देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन ट्रस्ट एंड बिलीफ। ट्रस्ट वाज बिकॉज ही हैड ट्रस्ट ऑन हिमसेल्फ और वो अपने बच्चे को उठा के चल पड़े, बट लोगों को एक एपिसोड से ट्रस्ट नहीं हो सकता। और अगर आपने जिंदगी में कुछ भी करना है तो एक, मुझे लगता है कि एक रूल, एक मंत्रा मन में बांध लो, टू बी ट्रस्टेड इज ए ग्रेटर कॉम्प्लीमेंट देन बीइंग लव्ड। अगर आपने किसी के ऊपर भी ट्रस्ट क्रिएट कर दिया तो सारा कुछ हासिल कर सकते हो। तो टू बी ट्रस्टेड इज ए ग्रेटर कॉम्प्लीमेंट Then being loved। और एक ये छोटी स्टोरी है जिसमें जो प्रिंसिपल थे स्कूल के, या तो उन्होंने अपने सभी बच्चों को बुलाया और बच्चों को कहा कि मैं तुम्हारे को आगे बहुत ज्यादा प्रमोशन करना चाहता हूं, मैं अपने किसी टीचर्स में से किसी को सीनियर मोस्ट नहीं बनाना चाहता, आप जो यंग बच्चे हैं, MBAs हैं, BTECs हैं, उनमें उन्होंने एक एक सीड हर बच्चे को दिया कि आप ऐसा करिए, ये सीड लेके जाओ और मुझे 3 महीने, लॉकडाउन के 3 महीने के बाद मिलो, और जब मिलेंगे तो फिर उसके बाद बताना कि आपका पेड़ कितना ऊंचा हो गया या फ्लावर्स कितने हुए। तो एक थे जिम इन्हीं में से, तो उन्होंने भी वो सीड लिया और सीड घर जाके बोना शुरू किया, मगर उसके सीड में कोई भी प्लांट या कोई भी फ्लावर नहीं आ रहा था। तो ये हैरान हो गए कि क्या चक्कर है कि मैंने सीड को ठीक तरह से बोया भी है, पानी भी डाल रहा हूं, मगर फिर भी नहीं सीड उभर के आ रहा। और बाकी सभी लोग रोज आके कहें कि हमारा तो ट्री बहुत बड़ा हो गया है, अब हम इसके ऊपर फ्लावर्स भी आने शुरू हो गए। तो जब 3 महीने लॉकडाउन के पूरे हुए तो जो प्रिंसिपल थे, सीईओ थे, उन्होंने सब बच्चों को बुलाया और उन्होंने कहा कि हाँ बताओ भाई, किस किस का पेड़ कहाँ कहाँ तक पहुंचा है, और जिसका सबसे अच्छा पेड़ पहुंचेगा उसको मैं आज प्राइज दूंगा या उसको मैं आगे प्रमोशन दूंगा। तो जिम जो है ये कोने में खड़ा था, और जब इन्होंने प्रिंसिपल ने या सीईओ ने सारे लोगों को देख लिया, उसके बाद उससे पूछा कि ये जिम कोने में क्यों खड़े? तो उसने कहा कि सर, मैंने तो पौधा आपने जो दिया था सीड, उसको इसमें गमले में डाला था, मगर इतनी बार पानी दिया मगर उसके बाद भी मेरा तो पौधा ही नहीं निकला, इसलिए मैं कोने में छुप के खड़ा था कि कहीं आप मेरे से ना पूछ लो। और सभी लोगों को उनको देखने के बाद प्रिंसिपल ने अनाउंस किया कि सबसे पहले मैं जिम को बुलाना चाहूंगा। और सबके सामने जब जिम को बुलाया गया तो जिम बेचारा घबरा गया कि आज मेरे को मेरे, क्योंकि मेरा बीज
से मेरे कोई पेड़ नहीं निकला, कोई फ्लावर्स नहीं निकले, तो सबके सामने बेइज्जती होगी, सबके सामने मेरे प्रिंसिपल, मेरे सीईओ बताएंगे कि इसने बीज उगा ही नहीं पाया, इन्होंने पानी नहीं दिया होगा, एंड सो ऑन सो फोर्थ। मगर जो प्रिंसिपल थे उन्होंने उनको कहा कि मैं फर्स्ट प्राइज या प्राइज जिम को देता हूं। तो सारे लोग हंसना शुरू हो गए, सारे बच्चे हंसना शुरू हो गए, ऐसे कैसे हो सकता है, जिसका पेड़ ही नहीं उगा, जिसके पौधे नहीं, जिसके अंदर फूल ही निकले, उसको कैसे प्राइज मिल सकता है। तो उन्होंने, प्रिंसिपल साहब ने कहा कि मैंने सभी को बॉयल्ड सीड दिया था और तुम सब बच्चों ने जब देखा कि 3 महीने में या 1 हफ्ते में या 2 हफ्ते में आप लोगों का सीड नहीं पनप रहा तो आपने उसको चेंज कर दिया और मेरे पास तुम पौधे और फ्लावर्स वाला लेकर आए थे। मगर सिर्फ जिम ने अपनी ऑनेस्टी रखी, अपनी इंटीग्रिटी मेंटेन रखी, इसी चीज के लिए मैं उसको ये प्राइज देना चाहता हूँ। तो कहने का सिर्फ मतलब यह है कि लाइफ में ये जरूरी है कि हमें अपनी वैल्यूज को मेंटेन करना है, और अगर हम वैल्यूज को मेंटेन करेंगे, अपनी इंटीग्रिटी को मेंटेन करेंगे, तो ही डिफरेंस क्रिएट कर पाएंगे। अदरवाइज ठीक है, शुरू शुरू में सक्सेसफुल हो भी सकते हैं, मगर थोड़े टाइम के बाद सक्सेस दूर भाग जाएगी, कभी भी लाइफ लॉन्ग नहीं रहेगी। मुझे आज तक याद है जब मैं स्कूल में अपने हंसराज मॉडल स्कूल पंजाबी बाग से था, तो मेरे प्रिंसिपल मिस्टर टीआर गुप्ता एग्जामिनेशन विदाउट इनविजिलेशन करते थे। कहने का मतलब हमें 9th, 10th, 11th क्लास में दिए जाते थे पेपर, और उसके बाद 3 घंटे के बाद हम वापस पेपर दे के आते थे, कोई भी इनविजिलेटर नहीं होता था। और हम हैरान होते थे कि हमारे ऊपर इतना ट्रस्ट कैसे कर सकते हैं प्रिंसिपल या स्कूल के टीचर। पर अब हमें समझ आया कि जब लाइफ बीत आई, जब 40 साल हो गए स्कूल से निकले, तब हमें समझ आई कि अल्टीमेटली जो इंटीग्रिटी है, जो ऑनेस्टी है, वो अपने लिए होती है, दूसरों के कहने से नहीं होती। तो मेरी रिक्वेस्ट ये है आप स्पेशली यंग बच्चों से कि अपने आप में सच रहो, अपने आप से इंटीग्रिटी मेंटेन करो, तभी आप डिफरेंस क्रिएट कर सकते हो। और इसके लिए जो इतना क्राइसिस है इस समय, मैं बार बार आपसे कहूंगा कि अपने स्किल को अपस्केल करो। कहने का मतलब, फॉर एग्जांपल, कुछ बच्चे ये सिर्फ टीवी अगर देखते रहेंगे, नेगेटिव न्यूज सुनते रहेंगे, तो सभी कुछ नेगेटिव रहेगा। पर अगर आप किताबें पढ़ेंगे, ए पर्सन हु वोंट रीड हैज नो एडवांटेज ओवर हु कैन नॉट रीड। सो आवर थिंकिंग इज कि कभी भी ये मत सोचो कि बिना पढ़े लिखे आप आगे जा सकते हो। अगर आपने लाइफ में कुछ करके दिखाना है तो अभी से आदत बनाओ कि किताबें पढ़नी है। सिमिलरली बिल गेट्स, कैन यू इमेजिन, आज भी इतना लेवल पे पहुंच, इतना वर्ल्ड का रिचेस्ट बन के भी ही ऑलवेज सेज कि हर हफ्ते मैं एक किताब फिनिश करता हूं। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप सब से कि ये एक आर्ट ऑफ वॉर बहुत अच्छी बुक है, तो ये पढ़िए, और प्लस बाकी भी आदत बनाओ कि हमेशा ये किताबें पढ़ते रहना है, सो दैट अल्टीमेटली यू विल बी एबल टू मेक ए डिफरेंस। एक छोटी स्टोरी है जिसमें मैं ये हाईलाइट करना चाहता हूं कि कभी भी मैनुअल लेबरर बन के मत काम करो, एक सेरिब्रल लेबरर बन के काम करो। कहने का मतलब, हमेशा आउट ऑफ द बॉक्स सोचो। इसमें आप देख रहे हैं कि एक बार हुआ क्या कि जो वर्ल्ड वॉर टू से एरोप्लेन्स वापस आते थे तो उसमें बुलेट्स लगी होती थी काफी सारी, उसमें फ्रंट इंजन साइड पे भी और टेल एंड साइड पे भी, और टेल एंड साइड पे जो बुलेट्स थी वो ज्यादा लगी होती थी एज कंपेयर टू इंजन साइड पे। तो उन्होंने, जो इंजीनियर्स थे, उन्होंने कहा कि इसके ऊपर जब इतनी टेल एंड के साइड पे इतनी सारी बुलेट्स लगी हैं तो इसके ऊपर हम शील्ड लगा सकते हैं, और शील्ड लगेंगी तो हमारे हवाई जहाज फिट आएंगे, उनके ऊपर ये बुलेट इंजरीज नहीं नजर आएंगी। तो जब सर्वे किया गया तो सभी ने अपनी तरफ से ओपिनियन दी कि सर ये जो बुलेट है ये टेल पे ज्यादा लग रही है बनिस्मत की इंजन साइड पे, तो हमें शील्ड अगर लगानी है तो हमें टेल साइड पे शील्ड लगानी चाहिए। पर एक मैं इस समय, मुझे मालूम है कि टाइम का आपका क्रंच है, नहीं तो मैं यूजुअली नॉर्मली ऐसे सेशंस में स्टूडेंट्स से पूछता हूं कि क्या आंसर है, कि शील्ड
जो है इंजन साइड पे लगानी चाहिए या टेल एंड साइड पे लगानी चाहिए? मनी आप क्या सोचती हो? Sir, let the student answer this time. Yes, anyone? Pratham? Anyone who wants to answer about this question? Yeah, tail end side में. No, engine side. Sorry, engine side में. It should be on the engine side. क्यों? Because there are many planes who are not returned. Exactly. Engine side में इतनी गोलियां लगी. Very good, Ajay Tandon. Very good. Yes. Excellent. So, you, what are you doing? Thank you. I'm a professor at BPI. You are professor. good. What I mean to say, ये बच्चों को सिखाना बहुत जरूरी है, लाजमी है कि हमें आउट ऑफ द बॉक्स सोचना है. तो ये मैथमेटिशियन थे जिन्होंने बिल्कुल वही आंसर किया कि आप बार बार सोचते जा रहे हो और सबने डिसाइड कर लिया कि ये टेल एंड की साइड पे होना चाहिए, पर मैं सोचता हूं कि आप देख रहे हो जो प्लेन्स वापस आए हैं, आपको तो सोचना चाहिए था जो प्लेन्स वापस नहीं आए हैं, दैट मीन्स उसमें जो इंजरी हो चुकी है. तो इसके लिए आपको हमेशा ये ध्यान रखना है, आउट ऑफ द बॉक्स सोचिए. और आप लोग तो MBAs हैं, आप लोग तो BTECs हैं, तो इसलिए हमेशा ध्यान रखो कि आउट ऑफ द बॉक्स सोचो और फिर शील्ड जो है वो इंजन साइड पे लगाओ. सो पॉजिटिव माइंड्स डोंट जज. आवर थिंकिंग इज कि इस पूरे एरा में, इस कोविड एरा में, ये मत सोचो कि घर में हमें बिठा दिया गया है, अब कुछ हो नहीं रहा, सिर्फ ऑनलाइन क्लासेस हो रही है. नहीं, मुझे लगता है कि ये वाला समय दोबारा कभी नहीं आने वाला, आना नहीं चाहिए भी. और इसी में हमें काफी कुछ सीखा जा सकता है. मनी हमारे पास अभी और कितना समय है जिसको हम सर अभी हमारे पास 10 मिनट है. आई गेस हमें इंटरेक्शन थोड़ा सा बच्चों के साथ और अदर पीपल टू आस्क यू. मनी मैम यस मैम. प्रियदर्शनी देसाई, आई लाइक टू करेक्ट वन थिंग. प्रोफेसर एके टंडन सर इज द फाउंडर डायरेक्टर ऑफ भगवान परशुराम इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी एंड वी आर ब्लेस्ड दैट ही हैज जॉइंड दिस वेबिनार. थैंक यू सुंदरम, थैंक यू प्रियदर्शनी, थैंक यू. सो नाइस ऑफ यू. आई हैव एंजॉयड द लेक्चर. मैं इस स्टोरी में स्पेशली आप सबको और बच्चों को इन्वॉल्व करूंगा. इसमें क्या हुआ कि ये एक मनी लेंडर था और उसने जो है एक कुछ पैसे दिए किसी को और बहुत टाइम तक वो वापस पैसे नहीं कर रहा था. तो एक दिन जो जिसने मनी दी थी उसको बहुत इरिटेशन हुई कि अब जो है मुझे आपको पैसे वापस करने ही पड़ेंगे. तो जब अगर आपने पैसे वापस नहीं किए तो आपकी लड़की के साथ मैं शादी कर दूंगा, और वो था ओल्ड मैन. तो आप ऐसा करते हैं कि ये हम पेबल स्ट्रीट पे चल रहे हैं, आपको मैंने दिखाया ये पेबल स्ट्रीट थी जिसमें कि काले और सफेद पत्थर जमीन पे पड़े थे. तो ऐसा करते हैं कि इसमें से पेबल उठा के बैग में डालते हैं और आपकी बेटी को जो कि 25 साल की है उसको बोलते हैं कि इसमें से पेबल्स निकाले. और जब उसने अगर निकाला ब्लैक पेबल तो मैं उसके साथ शादी करूंगा और इस आप जिसको मैंने पैसे दिए मैं उसका जो डेट है वो फ्री कर दूंगा. अगर उसने निकाला वाइट पेबल तो शादी नहीं करूंगा और डेट फ्री कर दूंगा. और अगर आपकी बेटी ने इस बैग में से, मनी बैग में से पेबल निकालने से मना कर दिया तो मैं तुम्हें भी और बेटी को जेल में डाल दूंगा. तो आप इमेजिन करिए कि लड़की ने देखा कि उसने जब पेबल अंदर डाले थे बैग के अंदर तो दोनों पेबल काले वाले लेके बैग में डाल दिए. और उसने कहा हाँ बेटा, हाँ बेटा, लड़की को बोला कि इसमें से आप अपना पेबल निकालो. अब आप अगर लड़की की जगह पे होते तो क्या सोचते और क्या करते? कौन बच्चा बताएगा?
कि पेबल निकालने हैं, अगर तो ब्लैंक पेबल निकाला तो शादी करनी पड़ेगी और डेट फ्री हो जाएगा, अगर व्हाइट पेबल निकाला तो शादी नहीं करनी पड़ेगी, डेट फ्री हो जाएगा, मगर उसने तो दोनों के दोनों पेबल उसके बैंक के अंदर काले रंग के ही डाले और देवर वॉकिंग ऑन ए पेबल स्ट्रीट। तो अब आप लड़की की जगह पे होते तो क्या करते? हेलो मनी। हाँ जी सर। हाँ पूछो बच्चों से कि क्या आंसर करेंगे इसके लिए, कोई आंसर? एनी स्टूडेंट्स हु वांट्स टू आंसर? मानसी, प्रत्यक्ष, उज्जवल, एनीवन फ्रॉम फैकल्टीज हु वांट्स टू आंसर इट? तो लड़की ने क्या किया, उसने जैसे ही देख लिया कि दोनों ब्लैक पेबल्स उसने अंदर बैग में डाले हैं, तो लड़की ने उसमें अंदर हाथ डाला और हाथ डाल के जैसे ही, और उसके मन में क्लियर था कि अगर मैं ब्लैक पेबल निकालूंगी और दोनों पेबल्स तो ब्लैक है, तो जैसे निकालूंगी तो उसने कहना है कि मैंने डेट तो फ्री किया मगर शादी करनी पड़ेगी। उसने वो पेबल को लेके एकदम पेबल स्ट्रीट पे गिरा दिया। जब वो पेबल गिर गया तो उसने कहा ओहो ये कैसे गिर गया, मेरे हाथ में देखो कैसे गिर गया। तो अब ऐसा करते हैं कि जो पेबल बाकी बैग में बचा हुआ है तो वो खोल के देख लेते हैं, अगर तो वो ब्लैक है या अगर वो व्हाइट है तो हमें पता लग जाएगा। और कैन यू इमेजिन कि जब उन्होंने देखा कि जो बचा हुआ था ब्लैक था, इसका मतलब जो लड़की ने निकाला था वो व्हाइट था, तो व्हाइट था तो इसका मतलब शादी भी नहीं करनी और डेट फ्री भी हो जाना है। तो कहने का मतलब यह है कि ऐसे क्राइसिस में ये सोचना बहुत जरूरी है। एंड अगर आप एक अच्छे MBA हो, अच्छे BTech हो, अच्छे इंजीनियर हो, तो हमेशा आउट ऑफ द बॉक्स सोचना, और जब आउट ऑफ द बॉक्स सोचना शुरू करेंगे तो एक काम और कर सकते थे। हेलो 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 यस यस एक काम और कर सकते थे, वो लड़की को जब पता था कि दोनों काले हैं तो हाथ डाल के दोनों निकाल देती वो, और दोनों निकाल के उसको दिखाती ये देखो क्या किया आपने। ये बिल्कुल ठीक बात है, बहुत अच्छा आंसर है, मगर बिल्कुल गलत आंसर है। इसलिए कि अगर उस समय उसने तो देख ही लिया था, फिर तो उसको हाथ में डालने की भी जरूरत नहीं थी, क्योंकि उसने अपनी कनखियों से देख लिया था कि दोनों काले डाले हैं। और मनी लेंडर की इसमें गलती तो नहीं थी ना, कि मनी तो उसने दिया ही हुआ था ना, तो अगर उसको वो बेइज्जती करती तो वो उसके पास पूरा हक था कि इनके पैसे भी नहीं मिले हैं इसलिए इसको जेल में भी डाल सकते हैं और लड़की को भी और फादर को भी डाल सकते थे। तो इसीलिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये वाली जो डिसीजन मेकिंग है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उसने उसको एक किस्म से नेगेटिवेट भी नहीं किया मालिक को, और साथ में अपनी जो चैलेंज था उसको भी इजीली ओवरकम कर लिया, एंड अल्टीमेटली शी कुड मेक अ डिफरेंस। गुड, वेरी गुड टंडन साहब। डॉक्टर साहब प्रवीण सर, द थिंग इज द इंटरेक्शन इज सो इफेक्टिव दैट वी रियली वांट टू लिसन यू मोर, बट बिकॉज ऑफ द शॉर्ट ऑफ टाइम आई रियली वांट माय HOD टू कम हियर, डॉक्टर सुंदरम, प्रोफेसर सुंदरम प्रियदर्शनी, शी रियली वांट्स टू टॉक टू यू एंड वांट्स टू इंटरेक्ट विद यू। श्योर, बस ये लास्ट में मैं ये कहूंगा बच्चों को कि प्लीज रीड द बुक्स, and this is one of the very nice books, good to great, and good is the enemy of great. to agar aap zindagi mein kuch bhi karna chahte ho, agar good banna chahte ho ya great banna chahte ho, agar good banna chahte ho to anticipate one step, agar great banna chahte ho to anticipate 3 steps, and then you will become great rather than good. Thank you very much. Now we can definitely have the interactive session if you want. Praveen sir, good evening. Good evening. Thank you very much. Sir, I'd like to congratulate you. You are a wonderful storyteller. Thank you for gracing her with your presence. Thank you. And I'm sure the entire participants would have enjoyed this session. May I request our principal ma'am, Professor Payal Pawa, to kindly express her views. Sure. Hello, Dr. Bhatia. I'm Hello, Dr. Payal this time. Principal of the institute. Wonderful, nice to see you. Yeah, same here. I was listening to you, and I must say that you have highlighted very important aspects and expressed them using real-time stories, and this has made your lecture very interesting.
I hope my students and teachers, they must have enjoyed a lot by the stories that you have narrated. And they will surely be benefited by your words of wisdom. Thanks a lot for sparing time for us. In fact, I'm looking forward for few more sessions with you in the near future. I hope sure. you'll again spare time for us. Sure, I am always there for one, the children. And I have been conducting these kind of motivational lectures for school children, for MBAs, for engineering students all over the country, especially in this era. And I am very much thankful to you and the Prince and the CEO sahab and Mani Manjari, everyone, all of you, that you have found and you thank have- Thank you so much, sir. Thank you very much. I think Dr. Priyadarshini would like to continue. Sure. Thank you, sir. And I'd like to extend my thanks to Dr. Mani Manjari for her wonderful coordination of the session. Thank you, Mani. Thank you so much, ma'am. Coordinate again. Sure. Without all of your supports, I would have not been able to do this. Thank you so much, ma'am, principal ma'am, and everybody to come here. And Dr. Praveen Bhatia, sir, thank you so much for being there. I'm really glad and honored that you came with us and shared so much for the positivity. No, it is a pleasure to be with children. Honestly, it is my selfish interest. Let's be very honest about it. Why it is a selfish interest? Because I also start feeling young when I am with young people. That is the beauty of this profession, sir. Teaching. Exactly. Very true, Dr. Sundaram. And I must Thank congratulate the SBA department for organizing this for all the students and faculty of BPIT. Sure. Thank you, ma'am. Thank you. God sir, we cannot just thank Thank you, Professor Bhatia ji. मुझको तो इतना मजा आया कि शायद मैंने आज तक इतना बढ़िया लेक्चर नहीं सुना. मैं चाहूंगा कि आपके लेक्चर सुनने का मुझे आगे भी अवसर मिलता रहे. It is very very great motivational talk. और मैं समझता हूँ कि मैंने गलती की. मैं अपने बच्चों को भी, दोनों दो पोते हैं मेरे, उनको भी ये सुना था. But in future I think we'll get further chances. Sure. So I'm so grateful to you. Thank you very much. All your blessings. I would put it this way. The ultimate is, it is the blessings of the elders that we should, and our mera jo Mani Manjari ko main hamesha ye kehta hu. Main sorry, main Dr. Mani Manjari nahi keh raha, main Mani Manjari keh raha hu. Main Mani ko hamesha yahi kehta hu ki mera zindagi ka sirf ek hi motto hai, inspire or expire. If I can inspire people, even one person, my job is done. So if I am able to inspire so many students of your college, and you are, I know that you do so much of hard work, so you have, and if I am able to inspire even one person, my life is made. Thank you very much for all your blessings, God sahab, Priyadarshini ji, Mani ji, everyone. Thank you very much. Thank you, sir. Aapko sunne ka hamesha chance milta rahe, aur bhagwan aapki sehat aur lambi umar rakhe. Thank you. Thank you, and same to you all. Same to you. Thank you. Thanks a lot. Thank you, sir, for your motivating words. Thank you. Mani, you will close it? Sir, you close it. You are the host. Sure. Thank you. Thank you, sir. Thank you so much. Thank you for